हाय बॉयज़ एंड गर्ल्स। ये वीडियो बेसिकली उनके लिए है जिनको कानों में सुनाई कम देता है या फिर बजिंग साउंड आती रहती है। तो अगर जो मैं इसमें बताने जा रही हूँ, अगर वो एक्टिविटी कम से कम 10 या 15 मिनट रोज़ सुबह और शाम को करेंगे तो इंस्टेंटली तो नहीं, लेकिन 10 दिन के अंदर अंदर उनको रिज़ल्ट मिलना शुरू होगा। फर्स्ट एक्टिविटी है ओम चैंटिंग। एक्चुअली इट इज़ ए यू और एम, आउम। सो जो म है उसके ऊपर स्ट्रेस देना है, जैसे आउम, आउम। बेसिकली बजिंग साउंड को ज़्यादा लंबा करना, जितना हो सके उतना लंबा। सेकंड है बी ब्रेथ या बी ब्रीदिंग। जैसे मक्खी की आवाज़ आती है ना गुनगुनाने की, वैसी आवाज़ करते हैं। पिक्चर में जैसे आप देख रहे हैं, ऐसे आपको फिंगर्स रखनी है, आइज़ क्लोज करनी है और मुंह बंद करके ओम अंदर बोलना है। तो वो जो आवाज़ गूंजेगी उससे आपके ईयर्स जो हैं उस पर इफ़ेक्ट आएगा और ईयर्स ठीक होने शुरू हो जाएगी। जो सुनने की क्षमता कम हो गई है वो ठीक होनी शुरू हो जाएगी, लेकिन टाइम लगेगा। थर्ड एक्टिविटी जो आपकी चक्रल साउंड्स हैं वो आपको करना है, जैसे लम, वाम, रम, यम, हम, ओम। अगर ये तीनों एक्टिविटीज़ आप रेगुलरली करते हैं तो कुछ दिनों में आपको अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। ट्राई करके देखिए, कुछ हार्म भी नहीं है। लेकिन आप जब ये करेंगे तो इसके अलावा भी आपकी बॉडी में हीलिंग शुरू हो जाएगी। ये जो हमारी साउंड है जिसको हम बी बजिंग जैसी साउंड बोलते हैं, जब हम ये बार बार करते हैं तो इससे नाइट्रिक ऑक्साइड भी हमारी बॉडी में बढ़ता है, जो ओवरऑल हेल्थ के लिए बेस्ट है। यहाँ तक भी देखा गया है कि कैंसर जैसी बीमारी को भी हम ठीक कर सकते हैं ज़्यादा नाइट्रिक ऑक्साइड बॉडी में बढ़ा के। तो आप ट्राई करिए और हीलिंग करिए।